एक छोटा सा शहर है, कोकिलपुर, और वहाँ रहता है हमारा बहादुर दोस्त स्नोई, द फायर फाइटर बिल्ली। सुबह सुबह स्नोई आराम से चाय पी रहा, तभी अचानक बीप बीप वॉकी टॉकी से आई बुरी खबर। गली नंबर 3 के एक घर में आग लग गई और स्नोई तो चुप नहीं बैठ सकता। वह कूद पड़ा अपनी छोटी सी फायर ट्रक में और दौड़ पड़ा मदद करने। गहरा धुआं, लोग डर कर इधर उधर भाग। स्नोई ने एक एक कर सबको बचा लिया और पानी छिड़क कर आग भी बुझा। शाम को शहर के मेयर आए और स्नोई को बहादुरी का मेडल दिया।